अरे चंपा, अरे वाह यार, क्या स्वादिष्ट अमरूद है। अरे वो तुम लोग वहाँ पे क्या कर रहे हो? अबे कहाँ पे चले गए साला, मुझे यहाँ से छोड़ के भाग गया। मुझे बचने के लिए कुछ करना होगा। अरे ये क्या बहन, तुम पत्ते क्यों खा रही हो? क्योंकि मुझे भूख लगा है। अरे बहन, तुमको भूख लगा है तो इस पत्ते को खा के बर्बाद मत करो। मैं तुमको और कुछ देता हूँ खाने के लिए, चलो मेरे साथ। अरे ये लो बहन, तुम आराम से इस पत्थर को खाओ, कोई नहीं रोकेगा। अरे साला ये कितना बड़ा कमीना है, मुझे पता ही नहीं था। अब तो मुझे इसके सामने पत्थर को खाना ही होगा। चल चंपा खा ले। खाओ खाओ चंपा, अब तुमको मजा आएगा। अरे ये क्या, ये साला यहीं पे छुप के बैठा है। रुक साले, तुझे बताती हूँ। अरे साले रुक, आज तो मेरा हाथ से नहीं बच सकता।